Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum friends. I am again with you with my new video and welcome to Ari Form Schooling. If you are new on this channel, request to subscribe please. In this channel you will get a chance to learn the video lectures, solve numericals, exercise MCQs, and there are so many videos lecture related to bio, chemistry, physics, and also the rest of the subject and the model papers also. Guest papers related to the board point of view, you can also get a chance to get it. So subscribe please. In this video, we are going to solve the exercise numerical of chapter unit number 11, that is sound. This is the unit of physics class 10. So without wasting any time, let's start the video. The number 1 numerical. किसी भी न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए ज़रूरी है कि हम पहले उसकी स्टेटमेंट को समझें। उसकी स्टेटमेंट को समझने के लिए कम से कम हमें एक स्टेटमेंट को 3 बार पढ़ना चाहिए। हम इसे 3 बार रीड करेंगे ताकि हमें अगर कोई कीवर्ड होता है जो कि न्यूमेरिकल में अक्सर हमें समझ नहीं आ पाता, जिसकी वजह से हम डेटा गलत बनाते हैं, फार्मूला गलत डिटेक्ट करते हैं और आंसर गलत निकलता है। अगर हम स्टेटमेंट को केयरफुली रीड करेंगे, एक बार भी करेंगे बट केयरफुली, तो हम उससे सही डेटा बना पाएंगे। स्टार्ट करते हैं। कैलकुलेट द स्पीड ऑफ साउंड इन एयर एट 50 डिग्री सेल्सियस। Given that speed of sound at 50 degree Celsius is 331 मीटर पर सेकेंड। स्पीड ऑफ साउंड 50 डिग्री सेंटीग्रेड पे हमें गिवन है, जिसे हमने VT से शो किया है, जो कि हमें गिवन नहीं है, हमें फाइंड करनी है। सबसे पहली स्टेटमेंट में कहा गया स्पीड ऑफ साउंड 50 डिग्री सेंटीग्रेड कैलकुलेट करनी है, हमने क्वेश्चन मार्क डाल दिया। टेम्परेचर पार्टिकुलर कितना दिया गया 50 डिग्री सेंटीग्रेड, तो ये सेंटीग्रेड जो है ये ऐसा यूनिट नहीं है सेल्सियस, तो हमें इसे केल्विन में कन्वर्ट करना है। तो हम इसे कन्वर्ट करने के लिए 273 को ऐड कर देंगे, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा 323। स्पीड ऑफ साउंड एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड कितनी है 331 मीटर पर सेकेंड। तो इस हिसाब से हमने डेटा को देखा और ये फार्मूला डिडक्ट कर लिया। VT इज इक्वल टू V0 √T अपॉन 273। VT हमें फाइंड करना है 331। ये हमारे पास स्पीड ऑफ साउंड इन एयर एट 0 डिग्री सेल्सियस है, जो कि पार्टिकुलर टेम्परेचर हमने केल्विन ऐड करके किया था, वो 323 केल्विन है। डिवाइड कर देंगे 273 से। इन दोनों को डिवाइड करने के बाद हमारे पास आंसर आएगा 1.183। इसका अंडर रूट लेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा 1.087। इसे मल्टीप्लाई कर देंगे 331 से, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा 359.79। हम इसे राउंड ऑफ कर देंगे तो 360 हो जाएगा, क्योंकि 7 से 1 ऐड होगा तो 360 मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। तो ये हमारे पास फर्स्ट न्यूमेरिकल था। सेकंड देख लेते हैं। अ पर्सन हैज़ एन ऑडिबल रेंज ऑफ 20 हज़र्ट्ज़ टू 20 किलो हज़र्ट्ज़। एक पर्सन है जिसकी ऑडिबल रेंज जो होती है, मतलब जो सुनाई देती है, कम से कम आवाज़ जो होती है जो हमें सुनाई देती है, उसकी फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज़ होती है। और जो बहुत ज़्यादा लाउड आवाज़ होती है उसकी फ्रीक्वेंसी जो हमें सुनाई देती है वो 20,000 हर्ट्ज़ होती है। तो व्हाट आर द वेवलेंथ, इनकी वेवलेंथ हमें मालूम करनी है। इसकी वेवलेंथ क्या होगी, इसकी वेवलेंथ क्या होगी, दोनों फ्रीक्वेंसीज की वेवलेंथ फाइंड करनी है। टेक द स्पीड ऑफ साउंड इन एयर एज 340। आप स्पीड ऑफ साउंड जो एयर में है उसे 340 एज्यूम करें, ये कहा गया है। तो सॉल्व करते हैं। हमें इसमें वेवलेंथ फाइंड करनी है। फ्रीक्वेंसी नंबर 1 20 हज़र्ट्ज़, 2 20 किलो हज़र्ट्ज़, के मीन किलो, तो 20,000 हज़र्ट्ज़ हो गया। वेवलेंथ फ्रीक्वेंसी 1 की वेवलेंथ लैम्डा 1, फ्रीक्वेंसी 2 की लैम्डा 2। स्पीड ऑफ साउंड 340 मीटर पर सेकेंड है। V इज इक्वल टू एफ लैम्डा, हमें फार्मूला पता है, बट हमें दो वेवलेंथ फाइंड करनी है, तो हम इसको फॉर F1 के लिए सेपरेट करेंगे, F2 के लिए सेपरेट करेंगे। F1 के लिए हम लैम्डा 1 कर देंगे और F1 की वैल्यू पुट कर देंगे 340 डिवाइडेड बाई 20, तो हमें आंसर मिल जाएगा 17 मीटर। F2 के लिए हम F2 की वैल्यू पुट कर देंगे लैम्डा 2 के लिए, तो 340 को डिवाइड कर देंगे 20,000। So we get the answer. Subscribe please. Thank you so much.